हेलो पेरेंट्स, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि बदलते मौसम में और सर्दियों में बच्चों का किस तरह से ख्याल रखा जाए ताकि उनको बदलते मौसम की जो बीमारियां हैं, वायरल हैं, सर्दी जुकाम खांसी हैं, और सर्दी में जो ये वायरल सर्दी जुकाम खांसी इजीली हो जाता है, इससे कैसे बचाया जा सके। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों, हमें पता है कि सर्दी जुकाम और खांसी ऐसी बीमारी है जो बदलते मौसम में बहुत जल्दी बच्चों को तो क्या बड़ों को भी अपने ग्रिप में आसानी से ले लेती हैं, या ठंडियों में भी मौसम इस तरह का होता है कि ये बीमारियां बहुत जल्दी लग जाती हैं। और जब ये मामला बच्चों का हो तो प्रिकॉशन थोड़ा ज़्यादा ही रखना पड़ता है, क्योंकि उनकी इम्यूनिटी अभी डेवलप हो रही होती है, वीक होती है बहुत। बच्चों की 2 साल तक इम्यूनिटी डेवलप होती रहती है और उस दौरान हमें बच्चों का खास ही ख्याल रखने की ज़रूरत है ताकि ये बीमारियां उनको या तो पकड़े ही ना, और अगर हो भी तो बहुत लोअर लेवल पे ही इनका उपाय किया जा सके। का सबसे पहला तरीका है कि आप बच्चों के आसपास के टेम्परेचर का ध्यान रखें। ज़्यादातर बच्चा इंडोर रहता है तो उसके आसपास के टेम्परेचर को प्रॉपर मेंटेन रखें। जैसे अगर मौसम बदलता हुआ है, गर्मी से सर्दी में जा रहा है, तो एसी को बहुत चिलिंग पे ना रखें। एसी का टेम्परेचर 28 से 32 डिग्री के बीच ही रखें, वो कंफर्टेबल टेम्परेचर है ऐसे संक्रमित मौसम वाले समय के लिए। दूसरा, अगर ठंडी का टाइम है, ठंडी से गर्मी की तरफ जा रहे हैं, तो आप क्या कर सकते हैं कि जो ऑयल हीटर आप रूम में यूज़ कर सकते हैं उससे रूम का टेम्परेचर प्रॉपर मेंटेन करें। लेकिन हम और क्या कर सकते हैं, बच्चा जब भी रूम से बाहर निकलेगा तो उसे बाहर के एयर का एक्सपोजर लगेगा। तो जब भी आप बच्चे को बाहर निकाल रहे हैं तो बाहर के हिसाब से बच्चे की क्लोथिंग करें, बच्चे की कवरिंग उसी हिसाब से करें। तो इसलिए कहा जाता है कि छोटे बच्चों को जब भी कपड़े पहनाएं तो लेयर्स में पहनाएं और एक लेयर हमेशा अपने साथ रखें। मतलब अगर मुझे इतनी ठंड लग रही है कि मैंने एक पतला स्वेटर और अंदर एक टॉप डाल रखा है, तो मुझे बच्चों को 3 लेयर में कपड़े पहनाने चाहिए, यानी हमसे 1 लेयर ज़्यादा। और अगर हम बाहर जा रहे हैं तो हमें 1 लेयर हमेशा अपने साथ रखना चाहिए एक्स्ट्रा, कि अगर बाहर तेज हवाएं लगती हैं तो उस समय बच्चों को पहनाया जा सके। ऊपर एक थिन सा आप विंड चीटर टाइप का कुछ भी रख सकते हो बच्चे के लिए, कि अगर बाहर आपको लगे कि कोल्ड थोड़ा ज़्यादा है तो आप बच्चे को पहना दो। दूसरा, अगर हवाएं बाहर चल रही हैं, मौसम बदलता है, तो बच्चों को हमेशा सॉक्स और जूते पहना के ही बाहर निकाले। फुल पैंट, फुल टी शर्ट्स यहाँ तक की पहना के तब निकाले, और अंदर बनियान जरूर पहनाएं। अगर मौसम इस तरह का है, हवाएं ज़्यादा तेज चल रही हैं, तो ध्यान दें कि बच्चे के कान की भी कवरिंग करें। जो सर्दी जुकाम है दोस्तों, वो बहुत जल्दी कान के थ्रू, हाथ के थ्रू और पैर के तलवों के थ्रू आता है। तो इस बात का ध्यान रखते हुए आप बच्चे को बाहर के मौसम के हिसाब से कवरिंग करें, क्लोथिंग पहनाएं। अब हम बच्चे को तो इस तरह सेव कर सकते हैं, लेकिन फिर भी बच्चे को इन्फेक्शन का खतरा है। कैसे? बच्चे की माँ, जो कि बच्चे के सबसे करीब है, उसको भी अपना खासा ध्यान रखना पड़ेगा सबसे ज़्यादा। अगर बच्चा ब्रेस्ट फीडिंग पे है तो वो बिल्कुल मान के चलिए 24 घंटे ही माँ के साथ चिपका हुआ है, तो माँ का भी स्वस्थ रहना बहुत ज़रूरी है। दूसरा, अगर आपके घर के जो लोग हैं वो भी बच्चों को जरूर खिलाते होंगे, बच्चे के आसपास जाते होंगे, तो इस तरह की बीमारियां घर के लोगों को भी ना लगे, इसका भी ध्यान रखना जरूरी है। घर में भी इस तरह का इन्फेक्शन ना आए। और यदि किसी को इस तरह की प्रॉब्लम आ जाती है, सर्दी जुकाम खांसी हो जाती है, तो वो कोशिश करे वो या तो बच्चे के पास आए ही ना, और अगर बच्चे के पास आना पड़ रहा है तो वो अपना जो फेस है वो कवर करके आ सकते हैं, हैंड्स स्टेरिलाइज करके आ सकते हैं। तो इससे इन्फेक्शन फैलने का खतरा बहुत कम हो जाएगा।